अरे रे रे, आज तो गड़बड़ हो गई रे। मैं तो किनारे से इतना दूर निकल आया रे कि अब समझ ही नहीं आ रहा रे, जाऊं तो जाऊं किधर रे। हुल्कू अपनी छोटी सी नाव में बैठा चारों तरफ देख रहा था। दूर दूर तक बस काला समुंदर और ऊंची ऊंची लहरें। तभी अचानक हवा जोर से चलने लगी। अरे बाप रे, ये हवा तो कुछ ज्यादा ही तेज हो रही है रे। लगता है आज समुंदर गुस्से में है रे। गांव की तरफ से आवाज आई थी, आज कोई भी मछली पकड़ने मत जाना, बहुत बड़ा तूफान आने वाला है।